हेलो। मैं मिसी शर्मा ओल्ड इज़ गोल्ड किचन में आपका स्वागत है। आज मैं विदाउट क्रीम फ्रूट क्रीम बनाने जा रही हूँ। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये रेसिपी मैं पिछले 40 सालों से बनाती आ रही हूँ। सबको बहुत ही पसंद आती है, इसीलिए मैं आपके साथ ये रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है। इसे छोटे से लेके बड़े बहुत ही पसंद करते हैं, तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए बनाते हैं विदाउट क्रीम फ्रूट क्रीम। तो सबसे पहले मैंने दूध उबलने के लिए रख दिया है। मैंने दूध अमूल गोल्ड का लिया है क्योंकि इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अब दूध उबलने के बाद हम इसके अंदर ब्रेड डालेंगे। ब्रेड 3 से 4 पीस लेने हैं। मैंने आधा लीटर दूध लिया है, तो इसके अंदर हम पहले 3 पीस डालते हैं। क्रश करके, इसको कुछ नहीं करना, हमने क्रश करके इसके अंदर हमने ब्रेड डाल दी है। अब मैं एक और पीस डालने जा रही हूँ, यानी कि हमारे 4 पीस हो गए इसके अंदर। और इसी के साथ मैं छोटी इलायची और चीनी, 2 टेबलस्पून है चीनी मैंने डाल दी है, क्योंकि ये ठंडा होने के बाद चीनी का टेस्ट कम हो जाता है, इसलिए मैंने इसे 2 टेबलस्पून डाला है। बस इसे एक उबाला आ जाए तो हम इसको बंद कर देंगे। 10-15 मिनट के लिए हम इसको थोड़ा ठंडा करने देंगे। फिर इसके बाद हम इसको मिक्सी में ग्राइंड करेंगे, जिससे ये क्रीम बन जाएगी। देखिए हमारी फ्रूट क्रीम तैयार है। विदाउट क्रीम फ्रूट क्रीम तैयार है, जो हमने ब्रेड से बनाई है। लग ही नहीं रहा कि ये ब्रेड की बनी हुई है। इसका टेक्सचर कितना अच्छा है, इसका फ्लो कितना अच्छा गिर रहा है। अब हम इसके अंदर एक एक करके फ्रूट डालेंगे। फ्रूट हमने ज़्यादा नहीं डालना, हमने कम डालना है, जिससे वो क्रीम का टेस्ट चेंज ना हो जाए। तो हमने थोड़े से ग्रेप्स लिए हैं, ये डाले। पाइनएप्पल, बनाना, मैंगो, अनार एंड एप्पल। इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डालेंगे। ड्राई फ्रूट इसमें बहुत अच्छा लगता है, हर बाइट में ड्राई फ्रूट आए तो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो हमने इसके अंदर ड्राई फ्रूट डाल दिया है। अब हम इसको सर्विंग बोल में डालकर सर्व करेंगे। ये देखिए हमारे सर्विंग बोल में हमने डाल दिया है। अब हम इसके ऊपर गार्निश करने के लिए थोड़ा सा ड्राई फ्रूट हम और डालेंगे। एक दो पिस्ता, ड्राई फ्रूट एंड एक थोड़े से अनार के दाने भी हम इसको गार्निश करने के लिए डाल देते हैं, जो देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं। और एक दो पीस हम स्ट्रॉबेरी के डालेंगे। बस ये ध्यान रखना कि जो हम इसमें फ्रूट यूज़ करते हैं, डालते हैं, तो वो खट्टे ना हो। इसमें फ्रूट क्रीम का टेस्ट भी चेंज हो जाएगा और आपको खाने का मज़ा भी नहीं आएगा। तो ये देखिए हमारी फ्रूट क्रीम तैयार है।
लाइए अब हम इसको सर्व करते हैं। ये देखिए, ये लग रहा है कि हमारी ये ब्रेड की है। ये कितनी सुंदर लग रही है ये। लीजिए, खाइए, आप भी बनाइए, खाइए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। आशा है कि आप सबको बहुत ही पसंद आएगी ये फ्रूट क्रीम। हाँ, और एक बात, अगर आपकी ये ब्रेड फ्रूट क्रीम गाढ़ी हो जाए, कई बार ब्रेड का होता है कि कोई बड़ी है कोई छोटी है, तो ये टिप है, आप उसमें थोड़ा सा ठंडा दूध डाल सकते हैं। अगर पतला हो जाए तो थोड़ी सी ब्रेड डाल दीजिए। आपको 2 टिप्स मिल ही गए हैं।